अस्सलाम वालेकुम। GFS शॉपिंग मॉल की टिकिंग का काम देख लें आप, कितनी स्पीड से चल रहा है माशाल्लाह से। आज की अपडेट दे रहे हैं हम आपको। तो जो लोग इस इंतजार में थे कि टिकिंग स्टार्ट होगी तो हम बुकिंग कराएंगे। इसके अलावा जो हमारे पुराने अलॉटीज हैं जो इंतजार कर रहे थे काम का, जिनकी इंस्टॉलमेंट रुकी हुई है, ये वीडियो उनके लिए बनाई जाती है स्पेशल। तो आप ये काम की अपडेट देख लें। इंशाअल्लाह 2 से 2.5 साल में आपको ये हमारा प्रोजेक्ट कंप्लीट मिलेगा। तो जो लोग जिन लोगों के ड्यूज अभी रहते हैं और जो लोग बुकिंग करवाना चाह रहे हैं, इसलिए हमारे पास बहुत कम लोकेशन अवेलेबल है, तो जल्द से जल्द बुकिंग करवाएं। शुक्रिया।